ये क्या है बच्चों? ये है बाज। बाज को इंग्लिश में बोलते हैं ईगल। ईगल। ये क्या है बच्चों? ये है तोता। तोता को इंग्लिश में बोलते हैं पैरोट। पैरोट। ये क्या है बच्चों? ये है रामचिरैया। रामचिरैया को इंग्लिश में बोलते हैं किंगफिशर। किंगफिशर। ये क्या है बच्चों? ये है कबूतर। कबूतर को इंग्लिश में बोलते हैं पिजन। पिजन। ये क्या है बच्चों? ये है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड को इंग्लिश में भी हमिंग बर्ड ही बोलते हैं। हमिंग बर्ड। ये क्या है बच्चों? ये है कौवा। कौवा को इंग्लिश में बोलते हैं क्रो। क्रो। ये क्या है बच्चों? ये है कठफोड़वा। इसे इंग्लिश में बोलते हैं वुडपीकर। वुडपीकर। ये क्या है बच्चों? ये है गौरैया। इसे इंग्लिश में बोलते हैं स्पैरो। स्पैरो। ये क्या है बच्चों? ये है चील। इसे इंग्लिश में बोलते हैं काइट। काइट। ये क्या है बच्चों? ये है काकातुआ। इसे इंग्लिश में बोलते हैं मिकाऊ। मिकाऊ। ये क्या है बच्चों? ये है मुर्गी। मुर्गी को इंग्लिश में बोलते हैं हैन। हैन। ये क्या है बच्चों? ये है मोर। इसे इंग्लिश में बोलते हैं पिकॉक। पिकॉक। ये क्या है बच्चों? ये है हुदहुद। इसे इंग्लिश में बोलते हैं हुप्पू। हुप्पू। ये क्या है बच्चों? ये है उल्लू। इसे इंग्लिश में बोलते हैं आउल। आउल। ये क्या है बच्चों? ये है ईमू। ईमू को इंग्लिश में भी ईमू ही बोलते हैं। ईमू। ये क्या है बच्चों? ये है बटेर। इसे इंग्लिश में बोलते हैं क्वाइल। क्वाइल। ये क्या है बच्चों? ये है बत्तख। बत्तख को इंग्लिश में बोलते हैं डक। डक। ये क्या है बच्चों? ये है कोयल। कोयल को इंग्लिश में बोलते हैं कुक्कू। कुक्कू। ये क्या है बच्चों? ये है पेंगुइन। पेंगुइन को इंग्लिश में भी पेंगुइन ही बोलते हैं। पेंगुइन। ये क्या है बच्चों? ये है टुकुटकान। टुकुटकान को इंग्लिश में भी टुकुटकान ही बोलते हैं। टुकुटकान।
ये क्या है बच्चों? यह है शुतुरमुर्ग। इसे इंग्लिश में बोलते हैं ऑस्ट्रिच। शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिच। ये क्या है बच्चों? ये है गिद्ध। गिद्ध को इंग्लिश में बोलते हैं वल्चर। वल्चर। ये क्या है बच्चों? ये है मुर्गा। मुर्गा को इंग्लिश में बोलते हैं कॉक। कॉक। ये क्या है बच्चों? ये है वक। वक को इंग्लिश में बोलते हैं बगुला। बगुला। ये क्या है बच्चों? ये है मैना। मैना को इंग्लिश में भी मैना ही बोलते हैं। मैना। Thanks for watching. Like and subscribe Suryan's Kids TV channel.